क्या आपको घुटने में दर्द है? आपको चलने में परेशानी होती है? आपके घुटने में गैप आ गया है? या आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस हो गया है? डॉक्टर के पास गए, आपके बहुत सारे टेस्ट कराए गए और डॉक्टर ने कहा है कि आपके घुटने की स्थिति बहुत खराब हो चुकी है, आपको ऑपरेशन कराना पड़ेगा। आप ऑपरेशन कराना नहीं चाहते तो आप क्या करें? तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए ही है। आज इस वीडियो में आप जानने वाले हैं, अगर आपको घुटने की समस्या हो गई है, चाहे आपकी एज कितनी भी क्यों ना हो, आप महिला हैं तो भी ये आपके लिए वीडियो है, या आप पुरुष हैं, आपको समस्या है, तो इस वीडियो के माध्यम से आपकी घुटने की समस्या 100% ठीक हो सकती है। ना इसमें कोई दवा है, ना इसमें कोई दर्द है, ना कोई मशीन है। एक नेचुरल प्रक्रिया के द्वारा आपके घुटने की बीमारी को हमेशा के लिए ठीक किया जा सकता है, 100% ठीक किया जा सकता है। जहां बड़े बड़े डॉक्टर्स ने आपको कह दिया कि आपको सर्जरी करानी पड़ेगी, आपके लाखों रुपए खर्च होने वाले हैं और आप सर्जरी के नाम से डर चुके हैं। तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। दोस्तों आप अगर हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन बटन जरूर दबा दें, जिससे कि फ्यूचर में हम जो भी वीडियो बनाए, आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम आपको मिलता रहे। तो आइए जानते हैं कैसे करें हम घुटने की पुराने से पुरानी बीमारी, या यूं कहें बड़ी से बड़ी समस्या को भी ठीक। आइए, जिनको भी घुटने की समस्या है ऐसे पेशेंट को पहले नीचे लिटा लें, और जिनको भी घुटने की समस्या होती है, कई बार देखा जाता है कि उसमें स्वेलिंग भी आ जाती है, उनमें इन्फ्लामेशन हो जाती है और इसमें फ्लूइड होता है, साइनोवियल फ्लूइड, वो कम हो जाता है, जिसके कारण से कई बार घुटने में आवाज़ भी आती है, उठते बैठते में कट कट की आवाज़ भी आती है। चाहे समस्या कितनी भी पुरानी हो, चाहे घुटने की स्थिति कितनी भी जटिल क्यों ना हुई हो, या डॉक्टर ने ऑपरेशन ही क्यों ना बोल दिया हो, ये ट्रीटमेंट करने से घुटने की जो समस्या है वो बिल्कुल ठीक हो जाती है और ऑपरेशन भी टल जाता है। देखेंगे, अपने दोनों हाथों से इस प्रकार से रब करना होता है चारों तरफ से अच्छे से। इसके बाद अंगूठे और उंगली की मदद से घुटने के चारों तरफ क्लॉकवाइज करना है, इस प्रकार से। और ये अंगूठा यहाँ, ये अंगूठा यहाँ, इसको मूव करना है चारों तरफ से। जो नी कैप है इसको फ्री करना है अच्छे से। ऐसे ही दूसरे को भी देखें एक बार। अब आप देखेंगे ये कई बार पेशेंट की घुटने की जो शेप है वो चेंज हो जाती है। इनका जो घुटना है वो इधर की तरफ हो गया है, ये पैर पूरा इनका इस प्रकार से इसमें कर्व आया हुआ है, तो उसको ठीक करने का भी बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है ये। ऑस्टियोआर्थराइटिस के कारण से ऐसा हो सकता है, किसी को आर्थराइटिस है उसमें बहुत ज़्यादा एक्यूट पेन रहता है, और देखा जाता है कि ये पेन जब होता है या तो सोते वक्त होता है या सुबह जब व्यक्ति सो के उठता है तो उसको बहुत असहनीय पीड़ा रहती है। इसी प्रकार से नी कैप को फ्री करना है चारों तरफ से, इस प्रकार से। इसके बाद देखेंगे पैर मोड़ना है, मोड़ो, सीधा करो, मोड़ो, मोड़ो। यहाँ अपने पैर की एड़ी से प्रेशर देना है और पेशेंट को मूव करने को कहना है। पैर को मोड़ना, मोड़ो सीधा, मोड़ो सीधा, इस प्रकार से करना है। फिर देखेंगे पैर इस प्रकार से रखना है, पैर को टेढ़ा करके 2 कुर्सियों की मदद लेनी है और यहाँ हमें पैर रखना है, इस पर हल्का प्रेशर देना है, नीचे से ऊपर हमें प्रेशर देना है, ऐसा 4 से 6 बार करना है, ऐसे ही नीचे की ओर, फिर ऊपर नीचे दोनों तरफ। इस प्रकार से करना है, ऐसे ही दूसरे पैर पे भी करना है। अगर एक पैर में दिक्कत है तो एक में करें, दोनों में दिक्कत है तो दोनों में करें। बहुत जबरदस्त ट्रीटमेंट
घुटने की समस्या के लिए देखेंगे, पास पॉइंट बनाने, चार से 6 बार अभी दोनों पैरों से। इस प्रकार से हमें ये ट्रीटमेंट करना है। घुटने की कितनी भी पुरानी समस्या क्यों ना हो, धीरे धीरे इसमें आराम आ जाता है और ऑपरेशन की नौबत भी टल सकती है। दोस्तों, अभी आपने इस वीडियो के माध्यम से देखा घुटने का एक जबरदस्त इलाज। आप भी ट्रीटमेंट रेगुलर करें, कुछ दिन हो सकता है कि दिन में 2 बार भी करने की आवश्यकता पड़े, आप नियमित रूप से करें। आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपके घुटने में जो दिक्कतें हो रही थी, आपको जो स्वेलिंग हो रही थी, आपको जो कट कट की आवाज आती थी, आपसे नीचे नहीं बैठा जाता था, आपकी धीरे धीरे सभी समस्या ठीक होने लगेगी और कुछ दिन के बाद आप पहले की तरह बिल्कुल स्वस्थ हो सकते हैं। अब आपको किसी ऑपरेशन की भी जरूरत पड़ने वाली नहीं है और जो ऑपरेशन के कारण से आपके लाखों रुपए खर्च होने वाले थे वो भी नहीं होने वाले हैं। आप बड़ी आसानी से खुद भी इसका इलाज कर सकते हैं। फिर भी कोई समस्या रहती है, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप ठीक प्रकार से ट्रीटमेंट नहीं कर पा रहे, आप हमारे पास कुछ दिन रेगुलर थेरेपी के लिए आ सकते हैं। आप हमारे पास भी नहीं आ पा रहे, आप एनसीआर में रहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारे यहाँ होम विजिट फैसिलिटी भी रहती है, आपके घर पर आकर हम ट्रीटमेंट करने की सुविधा भी आपको प्रोवाइड कराते हैं। किसी भी तरह से आपकी हेल्प हम कर सके, ये हमारा निरंतर प्रयास बना हुआ है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है। दोस्तों, आप अगर हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और बेल आइकन बटन जरूर दबाएं। धन्यवाद।